तो प्रीतम जी मेरे साथ में है, एक बार खुद बताएंगे इनको क्या प्रॉब्लम थी और अभी कैसे हैं, बताइए। मुझे काफ़ी टाइम से 6-7 साल से बैक पेन की प्रॉब्लम थी। मेरे बैक पेन में ये राइट वाले हिप्स से लेके और घुटने तक वो दर्द आता था। फिर मुझे डॉक्टर साहब को पता लगा, मैं इनके पास आया तो अभी मेरे को मतलब 100 में से 60% आराम है। रिलैक्स छोड़ दो बिल्कुल, एक लंबा सांस लो। एक लंबा सांस छोड़ो, बहुत बढ़िया। अपोजिट साइड, उधर घूमो। सांस लो, छोड़ो, बहुत बढ़िया। रिलैक्स छोड़ो, लंबा सांस, बहुत बढ़िया। एक लंबा सांस लो, छोड़ो, उल्टा लेट जाओ। लंबा सांस, छोड़ो, लंबा सांस, छोड़ो, लंबा सांस, छोड़ो। ब्रीथ इन, आउट, ब्रीथ इन, आउट। नी बेंड, स्ट्रेट। रिलैक्स छोड़ो, बिल्कुल लूज। बैठो एक बार। लूज छोड़ दो, बिल्कुल लूज। हाँ, लंबा सांस, छोड़ो, बिल्कुल रिलैक्स छोड़ दो, है ना। एक लंबा सांस लेना है, छोड़ना है। सांस लो, छोड़ो, नीचे जाओ, वापस आओ, नीचे जाओ, वापस आओ, फिर तो प्रीतम जी मेरे साथ में है, एक बार खुद बताएंगे इनको क्या प्रॉब्लम थी और अभी कैसे हैं, बताइए। मुझे काफ़ी टाइम से 6-7 साल से बैक पेन की प्रॉब्लम थी। मेरे बैक पेन में ये राइट वाले हिप्स से लेके और घुटने तक वो दर्द आता था। फिर मुझे डॉक्टर साहब को पता लगा, मैं इनके पास आया तो अभी मेरे को मतलब 100 में से 60% आराम है। तो अभी 60% आराम हो गया है आपको। जी। पहले जैसे आपने बताया था कि आप कार चलाते थे, कुछ करते थे तो थोड़ी देर चलाने के बाद पेन होने लगता था, आपको अब मतलब वो थोड़ी देर में नहीं, थोड़ा ज़्यादा टाइम में मतलब हो जाता है। अगर पूरा दिन जैसे कार में रहे कंटिन्यू 3-4 घंटे तक अगर कार चलाई है तो हो जाता है। तो पहले से मच बेटर होते जा रहे हैं। हाँ, पहले से बेटर है। ओके, थैंक यू।